दांत, खाज, खुजली या सोराइसिस, एलर्जी संबंध में कोई भी प्रॉब्लम हो या ड्राइनेस से तुम जूझ रहे हो तो कनेर का रस लीजिए और उस रस को सरसों के तेल में तब तक उपटन कीजिए जब तक कनेर का जो रस है उस तेल में विलय ना हो जाए। और उस तेल को नित्य सुबह शाम उन स्थानों पर लगाने से दांत, खाज, खुजली और सोराइसिस जैसी बीमारियों में राहत मिलती है।